आज हमारे यहाँ इंदु मैडम आई है, तो ये सेकंड विजिट के लिए आई है। पहले विजिट में उनको अच्छा रिलीफ था। हाँ ओके। मेरा नाम इंदु है। मेरा यहाँ का पेन था। हाँ पहले इसमें बहुत ज़्यादा पेन था, जिसमें पहले विजिट में काफ़ी कम हो गया, अभी जरा और है। थोड़ा सा है, हाँ हाँ ओके। और लोअर बैक पेन कैसा है आपका? बहुत फर्क, बहुत। वो तो है ही नहीं बोलना चाहिए, अभी तो मैं भूल गई मेरे को पेन था। दैट्स इधर ग्रेट, का दैट्स ही, ग्रेट। तो हम आज क्या करेंगे, आपका पूरा बॉडी का जांच करेंगे, असेसमेंट करेंगे, का एलिवेशन है, कंपोजिशन है, वो देखेंगे, फिर आपको मैनिपुलेट करते हैं। ओके। थैंक यू डॉक्टर। तो मैम का हम पूरा बॉडी का जांच करेंगे, कौन सा कंपोजिशन हुआ है वो देखेंगे, कौन सा शोल्डर इलेवेटेड है। आई थिंक देखो, ये लेफ्ट शोल्डर इलेवेटेड है, दिस इज मोर पोस्टीरियर, पीछे आया हुआ है और ऊपर भी उठा हुआ है। दिस इज़ फिक्स और इसके वजह से ये कंपोजिशन में है। ओके, तो हम देखेंगे। हिप ड्रॉप करो, एक बाजू से ड्रॉप करो। ओके, हाँ एक बाजू से करो। ओके ओके, आई थिंक ये नहीं हो रहा। दिस इज द फिक्स वन। और अब आप देखेंगे इनके दो लेग में शॉर्ट कौन सा है और लॉन्ग कौन सा है। कम हियर, ओके। दिस इज दिस वन इज शॉर्ट। देखो इसमें ज़्यादा प्ले नहीं है, कम प्ले है, इसमें ज़्यादा प्ले है। दिस इज़ अ लॉन्ग। ओके, दिस वन शॉर्ट। नीचे झुके मैम। हाँ, ये जिलेट टेस्ट बोलते हैं और फ्लेक्जन टेस्ट भी। तो देखो ये मेरा उंगली ऊपर जा रहा है, रजनी यहाँ, हाँ ऊपर जा रहा है, तो दिस वन इज़ फिक्स। तो हम यहाँ से मैनिपुलेट करेंगे। ओके, आइए ऊपर। मैडम आप फ्लेक्जन करो, नीचे जाओ। देखो मेरे ये अंगूठा ऊपर उठ रहा है, तो यहाँ फिक्स है, या ऐसा ऐसे फिक्स है। तो यहाँ से राइट साइड से हम मैनिपुलेशन चालू करेंगे। ओके। और सोते समय हम मोशन पाल्पेशन टेस्ट भी करेंगे और देखेंगे क्या क्या प्रॉब्लम है। और मोशन पाल्पेशन टेस्ट और इसको डीकम्प्रेशन टेस्ट भी बोलते हैं। देखो 1 2 3, या प्ले है या बिल्कुल प्ले नहीं है, फिक्स है, या प्ले है या नहीं है। तो हम राइट साइड से मैनिपुलेट करेंगे। कम ऑन राइट साइड, राइट, हाँ यस, राइट ऊपर है। आप रिलैक्स, कैच लाइक दैट। ओके, ब्रीथ आउट, ब्रीथ आउट, रिलैक्स, ब्रीथ आउट।